मार करी जो को काय करे जो ये बात है कि आगे क्या दिख रहा है डायरेक्ट मैं आके मतलब खड़ी जाऊँ मैं लगाऊंगा मैं सारा बच्चा आ गया मैं आ गया बस स्टैंड पे खड़े जा बस स्टैंड को नाम लेता है वो तो फोन करो भाई फटा कर आज तक क्वेश्चन आना लो तो एक बार चाय मेरे में यार यहाँ कौन क्यों नहीं रहेगा कौन नहीं रहेगा प्रकाश मान लीजिए नहीं ये आई बारे मैं इधर था ना मकान पर हेलो अरे चार लिया ना अरे चारों पर ऐसे आ ट्रैक्टर चालू कर जा हाँ हाँ